ऐसा लच्छे वाला पराठा बनाकर पूरे ख़ानदान में अपना नाम रोशन कर लें कि पराठा तो भाई वही बंदा बनाता है। अपना नाम कमा लें ये पराठे की रेसिपी जानकर। तो चलें रीमो के किचन में आएंगे तो सभी फेमस हो जाएंगे। तो जल्दी से एक पेड़ा ले लें और उसको खूब सारा बेल लें, जितनी आपको भूख है लंबा चौड़ा पराठा बेल कर रख लें। जब तक बेल रही हो तब तक मुझे मेरे सब्सक्राइबर्स बताएं तो सही, मेरा ये लच्छे वाला पराठा किस मुल्क, किस शहर, किस कंट्री से देखा जा रहा है, ताकि मैं आप सबका शुक्रिया अदा कर सकूं। और जाते जाते मेरी वीडियो को बेल आइकन और लाइक कमेंट करते जाया करें। यहाँ पे पराठे पे क्या किया, कुछ ख़ास नहीं, ऑयल डाला है और उसके ऊपर थोड़ा सा आटा डाला है। और अब गौर से देखें, इसको चौड़े चौड़े एक एक 1.5 इंच के कट्स लगा के रोल करना है। एक दूसरे के ऊपर रोल करते जाएं और ये देखें दिखने में ही कितना लच्छे वाला पराठा नज़र आ रहा है। तो बस आपने इसी तरह एक दूसरे की पट्टी के ऊपर डालकर रोल बना लेना। तो ये देखें, क्या कभी किसी ने सिखाया? अब अनाड़ी से अनाड़ी बंदा भी लच्छे वाला पराठा बना सकता है। तो चलें रीमो के किचन में किसी को परेशान होने की ज़रूरत नहीं। तमाम रेसिपीज़ बहुत ईजी, मेरा काम है सबको आसान तरीके से रेसिपीज़ बताना। तो आपने इसको हाथ से इसलिए करना है ताकि जो बल हैं वो थोड़े से फ्लफ़ी हो जाएं, थोड़े से खुलें। तो चलें यहाँ पे इसको हमने डाला है तवे के ऊपर, और अभी ऑयल नहीं डालना था, नीचे थोड़ा थोड़ा पकेगा पराठा, फिर आपने इसके ऊपर ऑयल डालना है। तो अब आप देखिए कि हमारा लच्छे वाला पराठा कितना मज़ेदार तैयार हो गया है। एक एक बल खुल रहा है बिल्कुल जलेबी की। तो बस अब जल्दी से ये लच्छे वाला पराठा बनाएं और रीमो के किचन को ढेर सारी दुआएं दें कि चैनल जल्दी से मोनेटाइज हो जाए। तो चलें जल्दी जल्दी से पराठे को एंजॉय करें। देखा कितनी आसान रेसिपीज़ थी। ओके, अल्लाह हाफिज़।